जय श्री कृष्णा। सर्दी का मौसम है, अभी कच्ची हल्दी आ रही है, तो आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ हल्दी का अचार। इसके लिए मैंने आधा किलो हल्दी ली है, उसको कद्दूकस कर लिया है मैंने। अब इसके अंदर मैंने 5 बड़े चम्मच में सरसों का तेल डाल रही हूँ। सरसों का तेल हमारा गर्म आ जाए उसके बाद हम इसको फ्राई करेंगे। हल्दी के अंदर पोटेशियम, मैग्नीशियम, आयरन, कैल्शियम सभी पोषक तत्व पाए जाते हैं, इसीलिए मैं आप सभी को हल्दी का अचार डालना बताऊंगी। तो इसके लिए मैंने 2 चम्मच जीरा चटका दिया है इसके अंदर, और करीबन आधा करछी के बराबर मैंने इसके अंदर डाल दिया है कलौंजी, और आधी करछी मैंने इसके अंदर डाल दी है सौंफ। अब इसके अंदर जाएगी हल्दी। हल्दी मैंने डाल दी है। हल्दी को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। उसके बाद हल्दी हमारी अच्छे से फ्राई हो जाए उसके बाद हम मसाले ऐड करेंगे। मसाले इसके अंदर 2 चम्मच मैंने नमक ऐड किया है, और 2 चम्मच मैं लाल मिर्च का पाउडर डालूंगी, और 1 चम्मच मैं धनिया पाउडर डालूंगी इसके अंदर। फिर हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमारी हल्दी की सब्जी तैयार हो गई है। थोड़ा सा मैंने इसके अंदर अमचूर पाउडर डाल दिया है। 1 चम्मच मैंने अमचूर का पाउडर डाल दिया है। थोड़ा सा मैंने मसाला डाला है अचार वाला, और मैं राई डालना भूल गई थी, तो मैं फिर से तेल के अंदर राई को चटका के मैंने इसके अंदर डाल दिया है। राई को अच्छे से चटका के अब मैं इसके अंदर डाल दिया। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, और एक डब्बे के अंदर निकाल लेना आप लोग। उसके अंदर फिर करीबन 2-3 चम्मच हम सरसों का कच्चा तेल डाल रही हूँ। आप गरम करके ठंडा करके भी डाल सकते हो। तेल ऊपर तक रहे कोशिश करना, और ये करीबन हम 1 महीने तक स्टोर करके इस अचार को हम खा सकते हैं। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू।